अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी ब्रेड पकौड़े की। बहुत ही आसान बनती है, तो चलो शुरू करते हैं। हम यहाँ का नाम लेकर 2 कप बेसन लेंगे। उसमें बेसिक जो स्पाइसेस है वो ऐड करेंगे, जैसे कि नमक, काली मिर्च, चाट मसाला, लाल मिर्च, हल्दी। और देख लीजिए, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए हो तो दीगर स्पाइसेस भी आप ऐड कर सकते हैं। पानी ऐड करेंगे और गाढ़ा सा पेस्ट बनाएंगे। कोशिश करिए कि ज़्यादा थिन ना हो जाए और बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि फिर इसका जो पकौड़ा बनता है वो फ्लफ़ी सा बनता है। जब हम इसको बीट करेंगे, उसके बाद जो स्टफिंग है इसके लिए मैंने बॉयल आलू लिया है, उसमें प्याज, बंद गोभी ऐड किया है, नमक, लाल मिर्च, काली मिर्च, चाट मसाला, केचप, ज़ीरा और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। धनिया डाल के बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और खीरा शरीर कर ले। हरी मिर्ची चाहिए हमें तड़के के लिए, तो हम एक पैन में थोड़ी सी ऑयल में केचप डालेंगे, सॉसेस डालेंगे जैसे कि चिली सॉस और सोया सॉस। हरी मिर्ची डाल दी है, अच्छे से फ्राई करेंगे इसको। जो खीरा हमने श्रेड किया था वो ऐड करेंगे और आलू ऐड करेंगे। इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे इसको, बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ज़बरदस्त से इसका टेस्ट आता है, जो स्पाइसेस हमने सारे इसमें ऐड किए हैं। और इस तरह जब ये मिक्सर ठंडा हो जाएगा तो हम इसको ब्रेड पर लगाएंगे और दूसरा ब्रेड रखकर इसको अच्छे से सील करेंगे। इससे दरमियान से काट लेंगे। आप पूरा भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन चूँकि ज़्यादा बड़ा होता है, हैंडल करना मुश्किल हो जाता है इसको, तो हम काट देंगे। और बेसन में थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। इससे जो पकौड़ा वाला टेक्सचर है वो और भी ज़्यादा फ्लफ़ी सा बन जाता है। और डीप फ्राई करेंगे हम इसको। ख्याल रहे कि और ज़्यादा गर्म ना हो और आंच भी ज़्यादा तेज़ ना हो, बस सिर्फ गोल्डन कर लाना है हमने इस पर। तो बहुत ही मज़ेदार जो हमारे ब्रेड पकौड़ा है वो तैयार है। आप ज़रूर ट्राई करें इसको, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। वैसे भी रमज़ान का महीना है, तो इसी तरह की चीज़ें ही इफ्तारी में सबकी फेवरेट होती हैं, सब इस तरह की बनाते हैं। तो कुछ नया भी ट्राई करें इसमें और इसी तरह से बनाएं जिस तरह मैंने ये स्टफिंग बनाई है। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है। और चटनी के साथ सर्व करें, जो इमली की चटनी होती है, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार ये स्नैक्स बनते हैं। इंजॉय करें और बनाएं इस रेसिपी को, फीडबैक दें हमें, शेयर करें, तो हमें याद रखिए। और भी हम बहुत सी रेसिपीज़ लेके